अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। कैसे आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, जहाँ भी होंगे हंसते हंसते मुस्कुराते होंगे और अपनी खूबसूरत सी ज़िंदगी को अपने खूबसूरत से तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। तो चलें यार, आज हम भी आप लोगों को फिर एंजॉय के लिए तोहफा देते हैं यार। तो जी हाँ फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम एक गेम के बारे में बात करेंगे। बहुत ही इंटरेस्टिंग गेम है। उम्मीद नहीं, यकीन है कि आपने ये गेम इस तरह की यानी गेम कभी नहीं खेली होगी, ना कभी इसका नाम सुना होगा। तो बहुत ही बेस्ट और ब्लाइंड के लिए एक्सेसिबल गेम है। ब्लाइंड के लिए स्पेशली ये डेवलप की गई है। जिन्होंने डेवलप किया उनका बहुत बहुत थैंक्स। बताऊंगा आगे गेम्स का नाम, सब कुछ जानिए आज की इस वीडियो में। पर वीडियो चैनल पे न्यू तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे जरूर सेट कर देना, ताकि आपको हमारी हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना मत भूलना। टेलीग्राम चैनल, व्हाट्सएप चैनल का लिंक बोर्ड में मिल जाएगा, उनको भी जाकर ज़रूर फॉलो कीजिए। व्हाट्सएप ग्रुप आप लोगों के लिए बनाया गया, फीमेल एंड मेल के लिए। तो अगर आप उनमें भी ऐड होना चाहते हैं, बोर्ड में मेरे चैट का लिंक दे दिया गया, आप उस पर अब तक कर सकते हैं। मैं हूं अब्दुर्रहमान मलिक। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस नए एपिसोड को। तो फ्रेंड्स, ये गेम बहुत ही बेस्ट है। ये आपको मिल जाएगी क्रोम पे, जैसा सर्च कीजिएगा techassistantforblind.com। तो आप उनकी वेबसाइट आ जाएगी, फिर उधर टूल वाले टैब में जाइए तो उधर आपको ये गेम मिल जाएगी। और अगर आप इसका डायरेक्ट लिंक ले लेना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि अब हम सिंपली बस लिंक पे क्लिक करें तो उधर से ये गेम ओपन हो जाए। तो अगर आप ये लिंक लेना चाहते हैं तो व्हाट्सएप चैनल पर मैं इस लिंक को शेयर कर दूंगा, तो आप उधर से ले सकते हैं। और व्हाट्सएप चैनल को अगर आपने फॉलो नहीं किया तो उसको भी फॉलो कर लें, बोर्ड में उसका लिंक आपको मिल जाएगा। तो उधर आपको मिल जाएगा। सॉरी माजरत से यार, कॉल आ गई, पता नहीं किसी की थी। Accessible back button overview save button cancel button तो tech assistant for blind message text box ये बात कर रहा था, ठीक है। आपको ये वहाँ हमारी गेम मिल जाएगी। तो यार गेम ना बहुत ही इंटरेस्टेड है यार। टेक असिस्टेंट वालों ने बनाई है, ऐप नहीं है, ये आपको क्रोम में या खेलनी पड़ती है, लेकिन यार मज़ा आ जाएगा आप लोगों को। आज हम लगाएंगे कंप्यूटर के साथ, इसमें टर्म होते हैं। तो आज तकरीबन हम 18 टर्म की गेम लगाएंगे। तो देखते हैं यार कौन जीता है। आज चैलेंज हो जाए यार फिर हमारा, ठीक है, चैलेंज हो जाए यार। फिर आज खेलते हैं कंप्यूटर के साथ और हराएंगे यार कंप्यूटर को। और इससे पहले यार वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना, क्योंकि बहुत ही मुश्किल से आप लोगों के लिए हम वीडियो बनाते हैं, फिर उसमें एडिटिंग वगैरह बहुत यार यानी एक किस्म का हो जाता है। तो यार अगर आप लोग लाइक करते हो ना, सही बात है, वीडियो के ऊपर अगर मैं कोई लाइक देख लूँ ना कुछ ज़्यादा है, 8 10 12, सही बात है, मोटिवेशन यार मिलता है यार। बंदा खुश हो जाता है कि चलो यार इतने लाइक आए हैं, एक और वीडियो बनाते हैं उस पर भी लाइक आएंगे यार। तो ऐसे यार प्लीज़ लाइक कर दिया करो, ठीक है। चलिए ओपन करता हूँ इस वेबसाइट को। अच्छा, एक बार फिर बता चलो, अगर आपने इस ऐप का लिंक लेना, मैं डायरेक्ट इसको लिंक पे के थ्रू ओपन करूँगा। अगर आप यानी यहाँ आप गूगल या क्रोम में जाकर सर्च कीजिएगा techassistantforblind.com, तो आपको उधर इस ऐप का लिंक मिल जाएगा। या आप व्हाट्सएप चैनल को फॉलो कीजिएगा, व्हाट्सएप चैनल में मैं ये लिंक सेंड कर दूंगा। तो चलिए चलता हूँ, ओपन करता हूँ इसको। क्रोम में अब रन हो रही है, लोड हो रहा है हमारा पेज। हो गया, देखते हैं। हम सॉइलेंट राइट करता हूँ। Accessible home button, skip the content with the logo of open menu. Bridging the gap, search tech assistant for blind type search button, change language button, sign in button, details per portal link, secure your dice, install link button, and details percent free fit, install link button, dice game heading 1, best video game consoles link। जब आप उस लिंक्स के थ्रू अगर आएंगे तो ये सीधे आपके पास ओपन होगी। अब इधर स्वाइप लेफ्ट राइट करते हैं। Dice game heading 1, हेडिंग है, select number of chances, select number of chances, select number of chances, start game button, select number of chances, menu pop up button। मैंने आपने इस वाले पे क्लिक किया, मैं इधर 18 करता हूँ। 212 turns unchecked, 318 turns unchecked, 18 करते हैं, 18 कर दिया। अब मैं स्टार्ट गेम पे क्लिक करता हूँ। स्टार्ट गेम बटन, स्टार्ट गेम पे क्लिक कर दिया। हमारी गेम स्टार्ट में म्यूजिक फुल कर लो।
Music volume 9100. Dice game heading 1. अब इस वाला लेफ्ट राइट करता हूँ. Megamark. Download the Temu link. Download the Temu app and Temu link shop button. Your score 0. Compute 0. 0. Your score. योर स्कोर 0. 0. Computer score. अच्छा हमारी ये कंप्यूटर के साथ गेम लगी है. कंप्यूटर स्कोर 0. 0. अब आगे देखता हूँ. Chances left. चांसेस ये आपको दिखाएगा आपके कितने हैं. 18 है अभी. 18. Spin button. आपने सीधा स्पिन पे क्लिक करना. मैं करता हूँ. क्या होता है. Rolling the dice. You got 1. Now it's the computer's rolling the dice for the computer. Computer got 5. Now it's your turn. Click the spin button. ये क्या होगा दोस्तों यार. बस 1 मिला यार. चले कोई नहीं. कंप्यूटर के बच्चे तुझे बता देता हूँ मैं. कोई नहीं. अभी हमारी पड़ी हुई है. 17 है. अभी स्पिन करता हूँ. ये छक्का आने लगा. 6. You got 2. Now it's the computer's turn. Rolling the dice for the computer. Computer got 4. Now it's your turn. Click the spin button. दोस्तों हम तो यार आज हार जाएंगे. Rolling the dice. You got 1. Now it's the computer's rolling the dice for the computer. Computer got 1. Now it's your turn. हाँ Click the spin ये button. दोस्तों ये बराबरी में. चलिए देखते हैं कितना कितना हुआ है. 15 chance of 10. Computer score. कंप्यूटर 10. 4. दोस्तों Your score. 4. दोस्तों मेरा स्कोर 4 है. कंप्यूटर का 10 है. 6 Computer's नंबर का 10. आगे Chances निकलेगा of यार. 15. Spin button. स्पिन करते हैं. Rolling the dice. You got 5. Now it's the computer's अब rolling the ठीक है dice for the computer. ना. Computer got 5. Now it's your turn. Click देखा the spin दोस्तों अब button. बराबरी हो रही है. कंप्यूटर के बच्चे तुझे नहीं मैं छोड़ता. Rolling the dice. फिर करते हैं. You got 5. Now it's the और छक्का computer's लगा ना rolling यार. the dice मजा for आ the जाए फिर. computer. Computer got 2. Now it's your turn. Click the spin button. अब कंप्यूटर तू नहीं मुझसे बचता. 13. 13 और Chances 17. कंप्यूटर का 17 है. 14. दोस्तों अभी पीछे हूँ यार उससे. कितना यार 7 chances 13. Spin button. छोड़ता तुझे. Rolling छक्का the जाए ना dice. यार आज. You got 3. Now it's the computer's turn. Rolling the dice for the computer. Computer got 2. Now it's your turn. Click the spin button. चलो छक्का जाने लगा Rolling the दोस्तों. ये dice. देखना छक्का लाइक कर दो. You got 4. Now it's the computer's rolling the dice for the computer. Computer got 4. Now it's your turn. Click the spin button. जो मजा आ रहा होगा यार. मुझे तो खेलने में बहुत मजा आ रहा है. देखते हैं कितना. फिर स्पिन करता हूँ. छक्का Rolling the लगेगा. dice. छक्का नहीं यार लग रहा. You got 5. Now it's the computer's rolling the dice for the एक और computer. टूट जाता है. Computer got 3. Now it's your turn. Click the कंप्यूटर spin यार button. हमसे नीचे नीचे है ना. एहतराम कर रहा है यार हमारा. हमसे नीचे नीचे नंबर ले लेती है. 10 हमारे पास रह गए हैं. टर्न. Chance at 26. हाँ कंप्यूटर हो. Compute 26. हाँ Computer score. बराबरी हो गई था दोस्तों. मेरा भी 26 उसका भी 26. अब 20 chance at 10. नहीं छोड़ता Spin button. कंप्यूटर. Rolling the करता हूँ. dice. You got 6. Now it's the हाँ, computer's छक्का लगा rolling the dice for the दोस्तों. computer. Computer got 6. Now it's your turn. Click the spin button. दोस्तों कंप्यूटर ने भी छक्का लगा दिया. Rolling the dice. You got 4. Now it's the computer's turn. Rolling the dice for the computer. छक्का. Computer got 4. Now it's your turn. दोस्तों Click ये the क्या हो spin रहा है button. यार. बराबर बराबर है. ये क्या 8. सीन है. Chances left. 36. कंप्यूटर के साथ. Compute 36. हाँ. Compute 3rd chance 8. दोस्तों ये क्या हो रहा है यार. चांसेस भी 8 है और 38 8 है. तो Spin चलो button. स्पिन करते हैं. छक्का जाएगा. हाँ Rolling the dice. You got 1. Now it's the computer's turn. अब Rolling the dice for the computer. दोस्तों कंप्यूटर आगे चला गया. Computer got 5. Okay. Now it's your turn. Click the कंप्यूटर के spin button. बच्चे तुझे नहीं छोड़ता मैं. Rolling the dice. You got 5. Now it's the Yeah. computer's rolling the dice for the computer. 1 आएगा इसका. Computer got 1. Now it's your turn. देखा Click the दोस्तों spin देखा. button. मुझे पता था इसका 1 आना है. चलिए दोस्तों स्पिन करते हैं. Rolling the dice. You got 1. Now it's the computer's turn. Rolling the dice for the computer. छक्का आने लगा. Computer got 6. Now it's your turn. दोस्तों ये Click क्या the यार. spin मेरी button. यार मैं देख लो यार. जो बात मैं बोल रहा हूँ सच हो रही है यार. यार आप देखो यार. मैंने बोला इसका छक्का आएगा. छक्का आ गया. मैंने बोला इसका 1 है. इसका 1 आ गया. चलो यार अब ये मैं बोलता हूँ कि इस वीडियो पर लाइक 15 आएंगे. तो देखते हैं यार ये भी सच होता है कि नहीं है. ये सपना ही रह जाएगा दोस्तों. चलिए दोस्तों स्पिन करते हैं. Rolling the dice. छक्का. You got 2. Now it's the computer's turn. Rolling दोस्तों the dice for the कंप्यूटर जीत computer. जाएगा. Computer got 5. Now it's your turn. कंप्यूटर के Click the spin बच्चे. button. 4. 4 चांसेस है. Chance 53. 53. 45. New notification from Flip chances 4. दोस्तों ये हरा दिया यार. Spin button. Rolling the dice. You got 2. Now it's the computer's दुश्मन है rolling यार. the dice दोस्तों for the साथ जोड़ते हैं. computer. Computer got 6. Now it's your turn. Rolling the dice. You got 1. Now it's the computer's rolling the dice for the computer. Computer got 5. 4. Now it's your turn. Click the spin button. Rolling the dice. 2. You got 4.
Now it's the computer's turn. Rolling the dice for the computer. दोस्तों हार Computer गया। got 5. Now it's your turn. Click the spin button. दोस्तों भी एक चांस है। 1. Chances 68. Compute 52. Compute 6. दोस्तों Chance मैं नहीं 1. सकता। Spin button. छक्का भी लाया तभी नहीं। Rolling the dice. You got दोस्तों 2. गया। Now it's the दोस्तों computer's गया। turn. Rolling the dice for the computer. Computer got 1. Now it's your turn. Computer won the game! Exclamation mark. Your score 54. Computer score 69. तो ये थी दोस्तों हमारी गेम। उम्मीद है कि आपको मजा आया होगा। यार आप क्या गेम ही खो गए यार। वीडियो को लाइक किसने करना है यार, जल्दी जल्दी लाइक करो यार। वीडियो को लाइक करो, लाइक करो। ऐसी गेम चाहते हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर करना। सब्सक्राइब कर लो। और वीडियो में खो गए थे यार आप लोग तो बहुत मस्त तरीके से यार वीडियो देख लेते। लाइक यार किसने करना, चल चलो लाइक करो वीडियो को। तो उम्मीद है कि यार आप लोगों को आज की हमारी हंसता मजाक और वीडियो पसंद आई होगी। और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप ऐसी ही वीडियोस चाहते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर आपके मन में कोई भी किसी भी तरह का क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिएगा। अगर आप चाहते हैं कि इस टॉपिक पर वीडियो आनी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में वो टॉपिक हमें बता सकते हैं, हम उस पर वीडियो ज़रूर लाएंगे। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Notification